ये रही भाई, ये कूल की हालत है देखे। देख सकते हो भाई साहब, हालत इस वक्त में काफ़ी ख़राब है। और यहाँ पे एक अजीब सा कहानी है, ज़मीन के अंदर से ये क्या एक पहाड़ी जैसा बना है यहाँ पे। और शायद ये भी मुमकिन है कि यही वो जगह हो जहाँ से ज़मीन फटा हो। और मुझे अंदाज़ा नहीं, अब यहाँ पे यकीन भी हो रहा है मुझे कि ये वो जगह थी जहाँ पे मतलब ज़लज़ला आया है। ये पूरा ये पहाड़ी नहीं था, ये अभी बना है। और ये देखे नहर पूरा अंदर धंस चुका है। और ये पूरा एरिया जो है ये अजीब सी हालत बनी हुई है इसकी, आप देख सकते हैं। मैं आपको बाकायदा तौर पे दिखा दूंगा। ये हो सकता है वो जगह यहाँ हो जहाँ पे धमाका हुआ हो, ये पॉसिबल है क्योंकि ये पूरा अंदर दब गया है। और ये नहरें अभी भी गिर रहे थे वहाँ पे। ये नहर था, ये रोड था, अब ये ऊपर आ चुका है, नहर अंदर जा चुका है पूरा। ये देखिए वहाँ से पूरा अंदर जा चुका है। और ये जो है ये एक पहाड़ी जैसा बना है। ये देखिए आप, ये नहीं थी पहले, ये यहाँ से जो एक वो नहर पहले हुआ करता था, अब ये ऊपर आया है। ये पूरा अंदर से जैसा लगता है कि ज़मीन के अंदर कोई धमाका हो के ना, ये बिल्कुल पहाड़ी जैसा बना हुआ है। बाहर मुझे बहुत डर लग रहा है यहाँ पे, क्योंकि ये वही जगह हो सकता है जहाँ पे धमाका का आज जो ज़लज़ला आया है, ये वही जगह हो सकता है। ऐन मुमकिन है क्योंकि ये जगह पूरा चेंज हो चुका है, ये जगह पूरा चेंज हो चुका है।